على محمد صلى الله عليه وسلم. 18 نمبر تو ہو گیا تھا نا, 19 نمبر ومحوت ارکان ضلالتی کلہا فکسل بریتی فکسل بریتا رحمت و اخاؤ. محا یمحو باب نصر ینصر سے ہوتا ہے مٹانے کے معنی میں, ناقص واوی ہوتا ہے, یمحو اللہ الباطل, تو آپ نے مٹا دیا. ارکان رکن کی جمع ہے, ستون دلالت گمراہی کے, کلہا تمام کے تمام, یعنی تو آپ نے گمراہی کے تمام ستونوں کو مٹا دیا, اور آپ نے گمراہی کے تمام ستونوں کو مٹا دیا. فکسا کسا یکسو نصر ینصر سے ڈھانپنا, مراد یہاں پر جو ہے پہنانا, کسا پہنانا بھی ہوتا ہے, مراد یہاں ڈھانپنا ہے. غتہ اور سترہ کسا یکسو ناقص واوی ہے. بریہ معنی مخلوق, رحمتن بھائی رحمت, اخاؤن بھائی چارگی, تو بھائی چارگی رحمت اور بھائی چارگی نے مخلوق کو ڈھانپ لیا. وہ محوتا اور آپ نے آپ نے جو ہے گمراہی کے تمام ستونوں کو مٹا دیا, رحمت اور بھائی چارگی نے مخلوق کو ڈھانپ لیا. سمجھ آ گیا؟ بریہ جو ہے وہ مفعول بنے گا, اور رحمت و اخاؤن یہ ماتو ماتو فعل سے مل کر فاعل ہے. تو آپ نے گمراہی کے تمام ستونوں کو مٹا دیا, اور رحمت و بھائی چارگی نے مخلوق کو ڈھانپ لیا. وَبَعَثْتَ رُوحَ الْخَيْرِ نَبْعًا صَافِيًا يُرْبِ النُّفُوسَ زَامِئَاتِ الصَّفَاءُ. وَبُعِثْتَ فعل ماضی مجھول واحد مذکر حاضر باب فتح یافتہ سے, آپ بھیجے گئے روح الخیر پاکیزہ روح بہتر روح, نبعن معنی ہوتا ہے چشمہ عین الماء, اور صافین صاف, آپ کو بھیجا گیا کہ آپ جو ہیں وہ پاکیزہ روح اور کیا ہیں صاف و شفاف چشمہ ہیں. آپ کو بھیجا گیا کہ آپ جو ہیں وہ پاکیزہ روح ہیں, پاکیزہ روح اور سراح صاف و شفاف چشمہ ہیں. یروین نفوس زامیات, جو کیا اروا یروی معنی ہوتا ہے سیراب کرنا, اروان رویون لفیف مفروق مقرون سیراب کرنا, زامیات زامیت ان کی جمع پیاسے لوگوں کو, پیاسی جانوں کو, پیاسے لوگوں کو, صفاؤ صاف ہو, ہاں تو یروین نفوس زامیاتی صفاؤ. تو اب یہ فائل ہے کس کا؟ یوروی کا. ہاں تو وہ صاف و شفاف جو ہے فائل یوروی مانا. یا رسول اللہ آپ کو کیا بنایا گیا, بھیجا گیا جو اس طور پر بھیجا گیا کہ آپ پاکیزہ روح اور صاف و شفاف چشمہ ہیں, اور یروین نفوس زامیات اور وہ صاف و شفاف چشمہ جو ہے پیاسی جانوں کو سیراب کرتا ہے. اروا یروی معنی سیراب کرنا, تو صفاؤ کا معنی لے لیں پانی. یروی صفاؤ یعنی کہا گیا وہادین کنابین صافین, یروی ماہو صحیح ہے نہیں, ماہو صافی یعنی یہاں پر اس کا موصوف محذوب نکال لیں. یروی ما الصفا, اور وہ صاف و شفا پانی سیراب کرتا ہے کس کو؟ پیاسی جانوں کو. زامیات حالت نسبی میں ہے, نفوس زامیات ترکیب توصیفی ہو کر یروی کا جو فاعل ہے وہ صفا ہوا ہے, تو صاف و شفا پانی پیاسی جانوں کو سیراب کرتا ہے. للعالمین اتیت نورا ہادیا وقد استجاب لہدی کا سعداء. عالمین تمام عالم کے لیے اتیتا آپ آئے, نورن ہادین ہدایت دینے والا نور بن کر,
अता याती बाबे ज़रब इदरबू से महमूज़ुल्फ़ा नाक़े से आई। सारे आलम के लिए आप हिदायत देने वाला नूर बनकर तशरीफ़ लाएँ। वक़द इस्तजाबा, इस्तजाबा इस्तजीबू माने होता है इताअत करना, कबूल करना, लब्बैक कहना, बाब इस्तफ़ाल से है, जवाब मादा इसका। और ले हदी का, आपकी दावत पर, आपकी पुकार पर, सुअदाऊ सईद की जमा है नेकबख्त लोगों ने, और आपकी दावत पर नेकबख्त लोगों ने लब्बैक कहा, यानी आपकी दावत पर नेकबख्त लोगों ने क्या है, आपकी दावत को नेकबख्त लोगों ने कबूल किया। तो अब यहाँ आप सारे आलम के लिए हिदायत देने वाला नूर बनकर तशरीफ़ लाए और आपकी दावत पर तमाम लोगों ने, आपकी दावत पर नेकबख्त लोगों ने लब्बैक कहा, कबूल किया। सनुईदु बिल्कुरानी मजदन सालिफन हत्ता यशा अलल वजूदी सनाऊ। सनुईदु सीन बराए इस्तकबाल है और आदा युईदु बाबे फाल से अजवफ़ वावी है और लौटाने के माना में। सनुईदु बिल्कुरानी अन करीब, हम कुरान के ज़रिए से, मजदन माने बुजुर्गी, सालिफन माने गुजरी हुई अजमत रफ्ता, तो अन करीब हम कुरान के ज़रिए से गुजरी हुई बुजुर्गी को हासिल कर लेंगे, लौटा लेंगे, मुराद हासिल कर लेंगे। मजद माने शराफत, इज़्ज़त, जमाती अमजाद, सालिफ गुजरा हुआ, जमा सलफ और सुल्लाफ आती है। अन करीब हम कुरान के ज़रिए गुजरा हुआ शर्फ, शर्फ बुजुर्गी हासिल कर लेंगे। हत्ता यशा अलल वजूदी सनाऊ शा यशाऊ, ये इसका बाबे ज़रबा यदरीब से शा यशाऊ, तालील के बाद यशाऊ गया, यानी मुराद जो है फैल जाना, यहाँ तक के वजूद पर, वजूद से मुराद मौजूदात पर, यहाँ तक के मौजूदात आलम पर, सनाऊ माने रोशनी चमक, यहाँ तक के मौजूदात आलम पर वो है जो रोशनी फैल जाएगी। हम कुरान के ज़रिए से गुजरे हुई अजमत व बुज़ुर्गी को हासिल कर लेंगे, यहाँ तक के मौजूदात पर क्या हो जाएगी, रोशनी फैल जाएगी, हो गया। वला सौफ़ा नमज़ी लिल अमामी बे अज़मीना क़ुरआनुना फ़ीना हुदन व ज़ियाउ। बे अज़मीना अपने अज़्म व इरादे के ज़रिए से, अमाम माने आगे, हम अपने अज़्म व इरादे के साथ अन करीब आगे की तरफ बढ़ेंगे, नज़्म से गुज़रेंगे, अन करीब हम अपने अज़्म व इरादे के साथ आगे की तरफ पेशकदमी करेंगे, आगे की तरफ बढ़ेंगे कि कुरान उना फीना, कि कुरान हमारा, कुरान हमारे लिए हिदायत और क्या होगा, रोशनी होगा। अन करीब हम पूरे अज़्म व इरादे के साथ आगे की तरफ बढ़ेंगे, हमारा कुरान हमारे दरमियान हिदायत और रोशनी होगा। तो तीन अशार और पढ़ लें इसके। यकूल इब्राहिम, इब्राहिम अज़्ज़त ने कहा, अब ये भी शायर हैं, ख़तीबुन वलिदा फ़ी क़रियति मिन क़ुरा मुहावदति सोहाज बे मईद, मिस्र में पैदा हुए और एक मुस्लिम घराने में इन्होंने जो है तालीम और तरबियत हासिल की। यौमुल हबीब लदी तुर्जा शफ़ातु, ये उसमें है का, हाँ सीधा बुर्दा में पढ़ा जाता है। मे नूर सुन्नति तजहु मुराईना, वो यौम जो है ये ज़र्फ़ है फ़ेल मुकद्दर का, मफूल इस्फी बनेगा, उस्कुर याद करो, हाँ उस तरह से ही थोड़ा, तो उसको ये फ़ेल का क्या है, मफूल फ़ी है, मनसूब है, या इसको ख़बर मान लें, ख़बर मरफू और मुब्तदा मुकद्दर होगी हुआ हाजा, सही है नहीं। तो याद करो उस हबीब के दिन को जिनकी शफात की उम्मीद की जाती है, रजा यरजू नसर अनसरू से तुरजा मजहूल का सेगा मुजारे शफातू, याद करो उस हबीब के दिन को
जिनकी शफ़ात की उम्मीद की जाती है, मिन नूर सुन्नति ही, सुन्नत से मुराद यहाँ पर शरीयत, उनकी शरीयत के नूर से, और क्या है शरीयत के नूर से, तजहू जहा यजहू माने होता है रोशन होना, चमकना, और मुराद जो है वो सरजो शादाब होना, ये मुराद है, और जो है बढ़ जाना, लंबा हो जाना, मुराईना, ये जो है मरान की जमा है, हमारी चरागाहें, हमारी चरागाहें जो मुतकल्लिम की तरफ ज़मीर लौट रही है, दुनिया ततनव्वरु बिनूरी सुन्नती, याद करो उस हबीब के दिन को जिसकी शफात की उम्मीद की जाती है, कौन है आराम से खड़े, याद करो उस हबीब के दिन को जिसकी शफात की उम्मीद की जाती है, उनकी शरीयत के नूर से हमारी चरागाहें रोशन होती हैं, तो चरागाहें रोशन होती हैं मुराद क्या है, चरागाहें सरसब्जो शादाब होती हैं, सरसब्जो शादाब होती हैं, यौमल हबीब लदी याफुल इलाहु बिही वयमनहु सफा अन कुल्लिल मुआनीना, याद करो उस हबीब के दिन को जिनकी शफात से, बिही से, जिनकी शफात से अल्लाह ताला माफ़ फरमाएगा, अफा याफू वावे नसर अनसरू से आफू नाकिस वावी है, जिनकी शफात से अल्लाह ताला माफ़ फरमाएगा, वयम नाहु मनहा यम नाहु फतेह यफ्तहु अता करना, सफ़ा माने दरगुजर, अन कुल्लिल मुआनीन आना युआनी मुआनीन बाबे मुफालस से क्या है, तकलीफ बर्दाश्त करने वाले, और याद करो उस हबीब के दिन को जिनकी शफात से अल्लाह ताला माफ़ फरमाएगा और हर तकलीफ़ झेलने वाले से दरगुजर फरमाएगा, हर तकलीफ़ झेलने वाले से दरगुजर फरमाएगा, अब दरगुजर फरमाएगा, दरगुजर देगा, अता करेगा, दरगुजर फरमाएगा, यौमल हबीब लदी युतवर रजाउ बिही हत्ता युजाबा दुआउ कबला अमीना, युतवा जो है जराबा यद्रिबु से मजहूल का सेगा, तवा यतवी से युतवा, तो युरबतु अमल जो है उम्मीद जमा आमाल, सल्लू अलैहि यौमुल हबीब लदी, याद करो उस हबीब को दिन को जिनसे उम्मीदें वाबस्ता की जाती हैं, जिनसे उम्मीदें लपेटी जाती हैं, उम्मीदें वाबस्ता की जाती हैं, युरबतु रजा उम्मीद, याद करो उस हबीब के दिन को जिससे उम्मीदें वाबस्ता की जाती हैं, हत्ता युजाबा दुआउ कबला आमीन, यहाँ तक के हमारे यहाँ तक के दुआ आमीन कहने से पहले पहले दुआएं कबूल हो जाती हैं, हत्ता के बाद मुकद्दर होता है, तो युजाबा क्या है, मजहूल है और मफूल मनसूब भी है, अजाबा युजीबू से युजाबा बाबे इफ़ाल से है, जो मादा है, आमीना में जो है वो नून जो है अलिफ जो है वो जब मुतकल्लिम का नहीं है बल्कि वज़न शेरी है, यहाँ तक कि आमीन कहने से पहले हमारी दुआएं क्या हो जाती हैं, दुआएं कबूल हो जाती हैं, यौमुल हबीब लदी मन जाओ वजिलन मुस्तगफिरन रब्बहु यरदा वयर वयुरदीना, याद करो उस हबीब के दिन को जो उनके पास जो उसके पास जो उनके जो आए उनके पास आए वजिलन खाइफन डरते हुए, वजला वजिला यौजलु समय ऐसे में उसे डरते हुए आए, याद करो उस हबीब के दिन को जो उनके पास डरते हुए आए मुस्तगफिरन रब्बहु और अपने रब से बख्शिश मांगते हुए, इस्तगफरा यस्तगफिरु बाबे इस्तिफाल से है और हाल वाक़े किससे ज़मीर से, याद जाओ मुस्तगफिरन रब्बहु, याद करो उस हबीब के दिन को जो शख्स उनके पास डरते हुए और अपने रब से बख्शिश मांगते हुए आए, यर्ज़ी रज़ा तो वो खुश हो जाता है,
वही रज़ीना और हमें खुश कर देता है। क्या मतलब? यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करते हैं, उसकी सारी परेशानियों को दूर कर देते हैं। वलो अन्नहुम इज़्ज़लमू अन्फुसहुम जाऊका फस्तग़फिरुल्लाह वस्तग़फर लहुम रसूल लवजदुल्लाह तव्वाबर रहीमा। युरज़ीना जो है वो बाबे फाल से है, और यरज़िया यरज़ा ये बाबे समीय यस्मऊ से है। रिजवान मादा है, रजून मादा है, नाक़िस वावी। तो याद करो उस हबीब के दिन को जो उनके पास डरता हुआ आए और अपने रब से बख्शिश मांगता हुआ, तो वो खुश हो जाता है और हमें खुश कर देता है। तय हो गया, एक शेर पढ़ लें, कल फिर पूरा कर लेंगे। सल्लु अलैहि हबीबुल्लाह मा ज़हरत मलामिहु नूरी फ़ी दाजी लयालीना। दुरूद व सलाम भेजो अल्लाह के हबीब पर, दुरूद व सलाम भेजो अलैहि वसल्लम पर। मा दामा, मा मा ये बमाने मा दामा है, मा बमाने दामा, जब तक ज़हरत चमकती रहे, मलामिहुन नार, मलामिहुन नूर, मलामे मलमा की जमा, और क्या है इसका मराद है चमक, जब तक रू नूर की किरणें फी दाजी लयालीना, दाजी दैद से लाल, रायत मुराद रात, और इसमें जो है इजाफतुलमज़र है, लयालीना अदाजी अतुल मुस्लिमा है, ये क्या है अदाजी अतुल मुस्लिमा। तो यहाँ पर जो है ना सिफत की इजाफत की कर दी गई है मौसूफ की तरफ। मलामिहुन नूर, और जब तक जाहिर होती रहे नूर की किरणें हमारी तारीखी रातों में, तो दुरूद व सलाम भेजते रहो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जब तक हमारी तारीख रातों में नूर की किरणें चमकती रहें। लयाली लयाली की जमा। चलें, हो गया। सल्लु अलैल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।